बल्लारपुर रेलवे स्टेशन पर ट्रेन की पेंट्री कार में दूषित पानी के इस्तेमाल किए जाने का मामला सामने आया। साथ ही सोशल मीडिया में वीडियो वायरल हुआ है। देश के अव्वल रेलवे स्टेशन पर आपका स्वास्थ्य सुरक्षित रहेगा, आपको शुद्ध पानी पीने को मिलेगा। इस सोच में आप होंगे तो भूल जाइए, ये आपकी गलतफहमी होगी। जी हाँ, देश में सबसे सुंदर स्टेशन का तमगा अपने सिर पर नचाने वाले बल्लारपुर रेलवे स्टेशन का पानी गंदा है। आप सोच भी नहीं सकते कि पेंट्री में भरा जाने वाला पानी आपको पिलाया जा रहा है। सीटीवी न्यूज ने इस हैरत अंगेज सच का आंखों देखा हाल अपने कैमरे में कैद किया है। एक और बरसात के दिन वायरल का दौर। बीमारियों के मौसम में आपकी यात्रा को गंतव्य की बजाय अंतिम यात्रा में बदल देने का सामान बल्लारपुर रेलवे स्टेशन ने तैयार किया है। यहाँ जो पानी शौचालय व वॉशरूम में इस्तेमाल होता है, वही यात्रियों को पेयजल के रूप में दिया जा रहा है। कुल मिलाकर यह प्रदूषित पानी पीकर यात्रियों के बीमार होने का खतरा बढ़ गया है। जिन आकांक्षाओं ने इस स्टेशन को देश में अव्वल होने का तमगा दिलाया, क्या वो इस ओर ध्यान देकर यात्रियों की जान बचा पाएंगे? ऐसा सवाल संतप्त यात्रियों द्वारा पूछा जा रहा है।